हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं हूँ माधुरी और आज मैं आपके साथ करने जा रही हूँ मेरा जो सरप्राइज है उसकी अनबॉक्सिंग। तो जी हाँ, मैंने कम्युनिटी पर भी डाला था कि मेरा सरप्राइज गिफ्ट क्या है। तो काफ़ी लोगों ने पहले तो गेस ही नहीं किया, सब कमेंट्स माऊ पर ही आ गए क्योंकि उस फोटो में मैंने माऊ के साथ मेरा जो पिक था वो शेयर किया था। और दूसरी बात, कुछ लोगों ने गेस भी किया जैसे कि कैमरा और भी कुछ गेसिंग थे, लेकिन उसमें से कोई नहीं था। मैंने ली है वॉशिंग मशीन। तो आप सोचेंगे मेरे पास ऑलरेडी वॉशिंग मशीन है, फिर भी मैंने वॉशिंग मशीन क्यों ली। तो मेरी जो वॉशिंग मशीन है पहली वाली, वो ख़राब नहीं हुई है, अच्छी कंडीशन में है और वो सेमी ऑटोमेटिक मशीन है। तो जिनके घर में सेमी ऑटोमेटिक मशीन है वो जानते होंगे कि कितना मतलब देर लगता है कुछ भी धोने में उसमें। और मैं जो है 3-4 दिन में एक बार कपड़े धोती हूँ सारे। तो मेरे बहुत से कपड़े हो जाते हैं, मतलब मेरे माऊ के आपके घर में अगर बच्चा हो तो आपको पता ही होगा कि कितने कपड़े हो जाते हैं। तो मेरा भी ऐसा है, मेरे मतलब मैं 3-4 दिन में कपड़े धोती हूँ तो मुझे 3-4 स्लॉट लगाने पड़ते हैं। उसमें से भी माऊ का स्लॉट अलग लगाती हूँ, घर में पहनने वाले कपड़ों का स्लॉट अलग लगाती हूँ, विवेक के ऑफिस वेयर जो डेडिकेटेड कपड़े होते हैं, डेलिकेटेड कपड़े होते हैं, उनका स्लॉट अलग से लगाती हूँ। और लास्ट में जो बचे हैं वो माऊ का 2-3 दिन में एक बार हमें बेडशीट्स वगैरह जो मतलब दिन भर जो नीचे डाल के रखती हूँ उसके लिए वो सब धोना पड़ता है। तो वो एक हो जाता है और उसके बाद में जो मैट होते हैं, डोर मैट, वो सारे और घर की जितने भी मतलब कपड़े होते हैं गंदे वाले वो सब एक बार में धो देती हूँ। तो ऐसे मेरे 4 या 5 स्लॉट हो ही जाते हैं और टाइम बहुत लगता है। मतलब अगर मैंने दोपहर में मशीन लगाई तो मुझे शाम हो जाती है कपड़े धोने तक, या फिर मॉर्निंग लगाई तो भी 3-4 तो आराम से बच जाते हैं मशीन से। तो उस वजह से क्या होता है कि ना मेरा पूरा दिन मशीन में ही चला जाता है काम करने में। तो इसलिए मैंने डिसाइड किया था कि एक फुल्ली ऑटोमेटिक मशीन लूँगी। लेकिन फिर मैंने सोचा कि नहीं, अभी काम चल रहा है तो चलाती हूँ और भी। लेकिन मेरा बर्थडे आया तो विवेक ने ये सोचा था कि मेरे लिए वॉशिंग मशीन लेगा और उसने मेरे लिए वॉशिंग मशीन ली है। और हम जब गए थे मतलब हमने क्रोमा शोरूम से मशीन ली है। आपको पता ही है हम क्रोमा से ही ज़्यादा से ज़्यादा इलेक्ट्रॉनिक की शॉपिंग करते हैं। तो क्रोमा में हम गए थे तो हम मॉल में ही चले गए। मॉल में जो क्रोमा है फिनिक्स मॉल में, वहाँ से हमने मशीन ली। यहाँ पर और एक क्रोमा है मतलब पास में, लेकिन वहाँ से हमने नहीं लिया क्योंकि हमने सोचा कि जा रहे हैं बाहर तो माँ भी थोड़ा घूम लेगी, क्योंकि अभी मॉल्स तो ओपन हो चुके हैं। तो ये सोचकर हम मॉल में ही चले गए। वहाँ के क्रोमा में हमने बहुत सारा रिसर्च कर गूगल सर्च कर और उनके जो सेल्समैन है उनकी राय लेकर हमने डिसाइड किया एक मशीन लेना। बॉश कंपनी की मशीन है। सबसे अभी वॉशिंग मशीन में फुल्ली ऑटोमेटिक फ्रंट लोड में सबसे अच्छी मशीन जो है वो बॉश की ही आती है। तो इसलिए हमने भी सोचा कि वही लेंगे। और मशीन हमने देखी, मतलब पेमेंट वगैरह सब कर दिया, लेकिन उनके पास मशीन अवेलेबल नहीं थी। मतलब जो शोरूम में जो पीस होता है वही पीस था और उनके गोडाउन में एक पीस था। लेकिन उन्होंने कहा कि जो गोडाउन का पीस है वो भी वो लोग पूरा चेक करके उसके बाद में देते हैं। लेकिन उन्होंने कहा कि एक ही पीस बाकी है तो मे बी डिफेक्ट भी हो सकता है। तो इसलिए उन्होंने कहा कि आपको एक 4-5 दिन वेट करना पड़ेगा। तो हमने भी कहा कि ठीक है वेट कर लेंगे, लेकिन डिफेक्ट नहीं चाहिए। तो बर्थडे के दिन बुक की थी और मशीन आने में 4-5 दिन लग गए और ये अभी उठ कर आई है। नी कर हाय कर, बोल हाय, जोरात बोलायचं। ये अभी जस्ट उठ कर आई है। तो हमने मशीन वहाँ से बुक की और घर आ गए। तो अभी 4-5 दिन के बाद वो मशीन आई है, उसका मैंने छोटा सा वीडियो निकाला है। तो आप पहले वो वीडियो देख लीजिए, उसके बाद में आपसे मिलती हूँ। बाय बाय कर, बाय बाय।
मशीन का अनबॉक्सिंग का वीडियो। और जब मैंने कम्युनिटी पर डाला था कि गेस कीजिए, उसके बाद में मैंने और एक वीडियो कम्युनिटी पर शेयर किया था पिक मशीन का। तो मुझे वहां पर भी कमेंट आए थे कि इसका रिव्यू डेमो वीडियो शेयर कीजिए हमसे। तो जी हाँ, मैं करूंगी, जरूर करूंगी। लेकिन ये फुल्ली ऑटोमेटिक मशीन मेरे लिए भी नहीं है, मैंने अभी तक यूज नहीं की है। तो ऐसे में मैं डायरेक्टली आप लोगों को सिखा तो नहीं सकती आप लोगों को। तो इसलिए मुझे एक 10-15 दिन दीजिए, मैं पहले खुद वो मशीन सीखूंगी, उसके बाद में आपको उसके फंक्शंस वगैरह सब कुछ डिटेल में बताऊंगी। अगर आपको इसका डेमो और रिव्यू वीडियो देखना है तो मुझे प्लीज कमेंट करके बताइए। और इस मशीन का मतलब डेमो देने के लिए कंपनी का ही एक आदमी नेक्स्ट डे आने वाला है। तो वो आकर थोड़ी इंफॉर्मेशन मुझे इस मशीन के बारे में बताकर जाएंगे। कहाँ गई मशीन? ये वाली मशीन। तो और भी थोड़ा कुछ काम है, क्योंकि मुझे पता नहीं था फुल्ली ऑटोमेटिक मशीन जो है वो पीछे की साइड में एक नल को पूरा अटैच हो जाता है। मतलब उसके लिए एक अलग से नल ही लगता है, या फिर बेसिन से 2 कनेक्शन देने पड़ते हैं, एक ऊपर और एक नीचे। क्या है? तो ऐसे देने पड़ते हैं, या फिर एक ही नल में उसका मशीन का अलग से नल देना पड़ता है। तो ये हमें पता नहीं था, लेकिन अभी हमने बेसिन को ही देने का सोचा है। और बेसिन जो है वो हम बंद कर देंगे, और मशीन को थोड़ा अंदर भी अभी खिसकाना बाकी है, उसके लिए हमें वहाँ से बेसिन जो है वो निकालना पड़ेगा। तो वही सब काम थोड़ा बहुत बाकी है। उसके बाद में थोड़ी मशीन सीखूंगी, थोड़ा जो काम बाकी है मशीन को सेट करने का वो करूंगी। उसके बाद मुझे 10-15 मिनट डेज दीजिए, उसके बाद में उसका रिव्यू अच्छे से आप लोगों के लिए लेकर आऊंगी। तो गाइस, ये था आज का मेरा छोटा सा वीडियो। आई होप आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट करके जरूर बताइए आपको ये गिफ्ट कैसा लगा। और इस मशीन का पूरा मतलब इन्फॉर्मेशन जो है वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। और ये मशीन 39,000 की है, कंपनी है बॉश, और 8 kg की मशीन है। इतना मैं आपको अभी शॉर्ट में बता सकती हूँ। तो चलिए, मिलते हुए विद न्यू वीडियो। बाय बाय। बाय कर, बाय बाय, बाय बाय कर। ये अभी इसने नया सिखाया है ना। चल बाय बाय कर, बाय बाय, बाय बाय बोल तोंडा ने, बाय बाय बोल, बाय बाय, जोरात बोल, बाय बाय। चुक चुक ना है, बाय बाय कर। हाँ, गुड।